Yes, sir. Yeah. Yes, sir. Yeah. So in Java, we have iteration statement. What are the iteration statement that is supported in Java? We have for loop, we have while loop, we have do while loop. Okay, so these are the three iteration statements that we have seen. So where a for loop is used, in the area where if you know the count of the number of the loops that you want to execute, or the number of times that a particular part of a program that you want to execute again and again, in that case you have to use for loop. Okay, so if you don't know the number, how many number of times you want to execute it, in that case you'll be using either while loop or do while. But in case of do while, if at least you want to run a part of a program at least for once, even though the condition is false, in that case it will be called as a do while. So you'll be using do while. So generally menu driven ka jo bhi program hota hai jiske andar aapko pehle menu display karana hota hai, uske liye you have to use do while. Baki generally har ek application mein aap jahan pe bhi iteration ki zarurat ho, aap koi bhi loop aap bade aasani se usko use karke kar sakte hain. So we have started with for loop. हमने for loop के कुछ example देखे थे, कुछ patterns देखे थे. Okay, we have seen some patterns. We have already covered while loop and do while. I think we have covered in switch cases. A part of code was repeated again. तो calculator में हमने वो repeat किया था. तो हमने while और do while देख लिया था. For loop हमें कर the different number patterns. Okay. I've given you a numerical. I've given you a program. Was anybody able to compile that program? Kisi ko mila wo the pattern which I've showed last time? Yes, sir. Yes, okay, sir. So could you just share it? Share your screen if it is possible. My screen visible, sir? Yeah. Okay, so Atik is showing the his PC. Yeah. Okay, so the program that he has written is a pattern to. In that pattern, he has taken the input from the user. So scanner kya usne ek object use kiya. In that, he is asking to enter the number of rows to build that pattern. Bhavesh is joining from outside. Right. Okay. Okay. So next, after doing that, he have taken three for loop. One, the first for loop, which is the ith for loop, will be used for the rows. Second one is jth, is for storing or for maintaining. The jth one is from j is equal to I, j is less than row. J is equal to I or j is equal to 1? Yeah, 1. I, sir. Okay, j is equal to I, j is less than row, j plus plus. Okay, fine. So you can do the other way around also. You can start with j as equal to the max number. First way also, you'll get the same output. Yeah, fine. So it is okay. So could you just run it and show the display, show the output for this? Yes, sir. Okay. Good. Fine. So I think everybody has you can stop sharing a screen, Atik. Yeah, so I think everybody is now familiar ki how to write down the program using for loop, using while loop, using do while loop, and what is the requirement of it. The requirement is that it is generally used for rerunning the code or a part of the code that you want to do it many times. Okay, so for implementing the loop we have to use the iteration statement. Is it clear? Yes, sir.
jump statement. Okay, so kaise hota hai, kya hota hai, we'll just try to write a program. So yeah, I will just share my screen. Visible? Yes, sir. Okay, so I'll just start a notepad. In this, I'll be creating a class. Let's say we'll call it as a demo jump. Okay, I will call it demo jump. Yes, okay. So there is a class called as demo jump, in which we'll be looking into some of the statement of our jumping, of normal execution. Normal execution से jump करके हम बाहर निकलेंगे या stop कर देंगे या skip करेंगे कोई ऐसा statement हम देखेंगे. Okay. So we'll just try to write down a main function. So we'll declare a main function in it. So public static void main in bracket string args. Okay, I'll just create a for loop. Okay, I'll just create a for loop. So in this, the syntax for for loop is for int I is equal to 0. First is called as initialization. I'm initializing I to as 0, yeah, 1. I'll be initializing as 1. After initialization, next is called as after initialization, what we write? Condition. So while, yeah, so I is equal to 1, I is less than equal to 10. Okay, then and the last one is called as I plus plus. What it is called? Updation. Okay, so this is the syntax for for loop. Okay, so this is the block of the for loop which I want to execute. So main iske andar execute kya karana chahunga, system dot out dot print ln. What I want to print, is this is row number. Okay, the value of I. Okay, so what will be the output? Can you tell me what will be the output of it? Output kya hoga iska? What will be the output of this program? This is row number 1 se, this is row number 9 tak ya 10 bhi aayega? 10 bhi aayega. 10 bhi aayega. 10 tak sir. Yeah, so I'll just try to save the program. So program name is called as demo demo jump. Yeah, demo jump dot java. Jump ka J is capital. So demo jump dot java. I'll save the program. After saving it, I will run the command prompt. Okay, so go to the D drive, go into the Java program folder. Now I need to compile the file called as demo. Okay, program has been compiled, we need to run it. So execution ke liye Java space demo and run it. Okay, so I've got, this is row number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So the expected output we have got. Okay. Ab kya karna hai? Is jo iska jo flow hai, iska jo line by line execution hai, that execution we want to break the flow. Okay. We want to somehow we want to disturb that flow. Okay. So what disturb karne ke liye, what we can do is we can use the jump statement. So hum us jagah se jump karke कंट्रोल को कहीं और लेके चले जाएंगे. ओके, सो तीन तरीके के जंप इज पॉसिबल इन जावा. वन इज कॉल्ड एज अ ब्रेक, सेकंड इज कॉल्ड एज कंटिन्यू, एंड थर्ड वन इज कॉल्ड एज अ रिटर्न. ओके, सो रिटर्न आई थिंक इज प्रीटी मच सिंपलर. रिटर्न हम उसके लिए एक एग्जांपल बाद में देख लेंगे. ये जो प्रोग्राम है बेसिकली ब्रेक और कंटिन्यू को समझाने के लिए. ओके, फाइन. सो मैं कंडीशन ले लेता हूँ. इफ आई is equal to let's say 6. Okay, this is my condition. I'm using if
statement. Okay, agar ye condition hua hai, okay, if I is equal to 6, in that case I need to perform a statement called as continue. Okay, so main continue karunga. So what continue will do is basically अगर वो इक्वल इक्वल होगा तभी वो कंटिन्यू करेगा. कंटिन्यू का मतलब क्या होगा, वो वाले लाइन को स्किप कर देगा. द लाइन विच विल प्रिंट द रो नंबर 6, ओनली दैट लाइन विल गेट स्किप. बाकी इट विल स्टार्ट फ्रॉम दिस इज रो नंबर 1, इट विल प्रिंट आई विल स्टार्ट द फॉर लूप. फॉर लूप में आई 1 है. ओके, सिंस आई इज 1, आई इज लेस देन 10, आई प्लस प्लस, देन 1 इज नॉट इक्वल टू 6, सो बेसिकली इट विल कंटिन्यू विल नॉट हैपन. सो इट विल जस्ट प्रिंट व्हाट, दिस इज रो नंबर 1. उसके बाद आई जो है वो प्लस प्लस हो गया, 2 बन जाएगा. देन 2 इज नॉट इक्वल टू 6, इन दैट केस द रो, दिस इज रो नंबर 2 विल गेट प्रिंटेड. ऐसा करते करते 5 तक वो एज इट इज प्रिंट होगा. देन आई विल बिकम 6, सिंस आई इज इक्वल टू 6, सो इट विल गो इनटू द इफ कंडीशन विल बिकम ट्रू. ओके, सो सिंस इट बिकम ट्रू द कंटिन्यू स्टेटमेंट विल गेट एग्जीक्यूटेड. कंटिन्यू स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होते ही वो क्या करेगा, उसके उस लाइन को, उस लूप को या उसके आगे वाले पार्ट को, इट विल जस्ट स्किप फॉर दैट पर्टिकुलर इटरेशन. वो इटरेशन के लिए वो स्किप कर देगा. ओके, डायरेक्टली जंप करेगा वापस फॉर लूप पे. इंस्टेड ऑफ गोइंग इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन, इंस्टेड ऑफ गोइंग टू द नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन, वो क्या करेगा, वापस पीछे भेजेगा फॉर लूप पे. ओके, सो फिर आई जो है वो 7 बन जाएगा. 7 इज नॉट इक्वल टू 6, इन दैट केस इट विल प्रिंट this is row number 7. So कौन सी row missing होगी, which row will be missing? Row number 6. Okay, we'll just try to check it out. Save कर लेता हूँ एक बार. I'll just try to save it here. I will compile this program. The program has been compiled. I will try to run it. So if you can see over here, row number 1 is there, 2 is there, 3 is there, 4 is there, 5 is there. Row number 6 is missing. Okay, why it is missing? Because of a statement called as continue. So continue क्या करेगा? आपका जो current execution होगा, उस current execution को या current iteration को, it will halt that iteration from that point onward, और अगले iteration पे वो jump कर देगा. Okay, so it will just basically एक statement को jump कर देगा. It will just jump a single statement. Okay, so that is the functionality of continue. Okay. रेस्ट बाकी सारे इटरेशन को एग्जीक्यूट करेगा, लूप बराबर चलेगा. सिर्फ और सिर्फ एक इटरेशन के लिए आपका जो लूप रहेगा वो ब्रेक हो जाएगा. ओके, सो दैट इज द फंक्शनैलिटी ऑफ कंटिन्यू. दूसरा जो स्टेटमेंट है जो हम पढ़ेंगे जंप में, दैट विल बी कॉल्ड एज ब्रेक. सो ब्रेक को सिर्फ यहाँ पर रिप्लेस अगर आप कर दोगे, इंस्टेड ऑफ कंटिन्यू इफ यू राइट ब्रेक. सो द डिफरेंस बिटवीन ब्रेक एंड कंटिन्यू इज दैट की एज सून एज आई बिकम 6, ओके, एज सून एज आई बिकम 6, आपका फॉर लूप विल कम्प्लीटली ब्रेक. ओके, सो इट विल कम आउट ऑफ द फॉर लूप. सो फॉर लूप के बाहर आ जाएगा वो बेसिकली. इट विल जस्ट ब्रेक द कम्प्लीट इटरेशन लूप जो आपका है. ओके, सो दैट इज द यूज ऑफ ब्रेक. सो यहाँ पे कंडीशन जो है दैट इज 6. सो रो नंबर 1 प्रिंट होगा, रो नंबर 2 प्रिंट होगा, रो नंबर 3 प्रिंट होगा, रो नंबर 4 प्रिंट होगा, रो नंबर 5 प्रिंट होगा. जैसे वो 6 बनेगा उसके बाद वो ब्रेक हो जाएगा और आगे के कोई भी रोज प्रिंट नहीं होंगे. इज इट क्लियर? Is it clear, guys? Yes, sir. Yeah. So we'll just try to we'll save the program. I'll save the program. I'll go to the command prompt. I will just try to compile it. I'll just try to run it. Okay. So till roll number 5, it gets printed. As soon as it becomes 6, because as per my condition, after 6, nothing should be printed. Okay. The loop should get breakdown. Okay. Loop jo hai wo toot jana chahiye. So for that, we use a statement called as break. और अगर आपको सिर्फ और सिर्फ एक एक बम्प कराना, एक जंप कराना, इन दैट केस यू हैव टू यूज कंटिन्यू. ओके, सो द डिफरेंस बिटवीन कंटिन्यू एंड ब्रेक इज दैट ब्रेक विल बेसिकली ब्रेक द होल आइटरेशन, वेयर एज द कंटिन्यू विल जस्ट ब्रेक ओनली वन आइटरेशन ऑफ अ लूप. इज इट क्लियर? इज द डिफरेंस बिटवीन ब्रेक एंड कंटिन्यू क्लियर टू यू? यस. Okay. Yes, so that is the use of break and continue. Return will be seeing some program. कुछ program हम आगे देखते हैं और उसके बाद फिर return पे हम उसको समझने की कोशिश करेंगे. Okay. Fine. Yes. या मैं एक काम करता हूँ, return बता ही देता हूँ अभी फटाफट, बाद में नहीं रुकते. So write a program for calculating a area. Okay. So area का एक program लिखते हैं या एरिया ऑफ रेक्टेंगल. सो क्लास रेक्टेंगल एक मैं बनाता हूँ. ओके,
in that class I want to calculate area of a rectangle. Okay, so I'll create a main function. So main function is public static void main, within bracket it is string args. Okay, मेन मेथड होगा उसके अंदर, उसके अंदर एक और मेथड में बना देता हूँ जिसका नाम होगा एरिया. ओके, सो एरिया मेथड के लिए पहले मुझे रिटर्न टाइप देना पड़ेगा. ओके, सो जनरली हम वॉइड लिखते हैं, बट इस केस में मैं इंट देता हूँ. ओके, सो आई एम क्रिएटिंग, आई एम गिविंग एरिया, आई एम क्रिएटिंग अ मेथड कॉल्ड एज एरिया हुज रिटर्न टाइप इज इंट. दैट मीन्स ऑन एग्जीक्यूशन और ऑन कॉलिंग ऑफ दैट मेथड, ऑन कॉलिंग ऑफ एरिया मेथड, इट विल रिटर्न a integer value. Okay, so that is what is meant by that. Okay, so int area, and within area I have to pass some parameters. So rectangle mein kitne parameters lagte hain, how many parameters are required for calculating the area? Two parameters. So ek length ka hoga aur ek breadth ka hoga. So I am taking two parameter, one is called as a and other is called as b. Okay, so I'll just write down the functionality of area. So yeah, so in this int area, rect area, okay, will be easy equal to, what is the formula? A into B, right? A into B, which is length into breadth basically. So whatever is my A, which will be my length, and whatever will be there in B, that would be my breadth. So rectangle of that area will be equal to length into breadth. Okay, so we have got that value. Now ye jo value hai aapka, because iska return type is integer, I have to return that value. To return karne ke liye koi bhi ek integer value agar mujhe return karna hoga to mujhe statement likhna padega, return. Okay, so I'll just write down return over here. Okay, return, and I will return what? Rect area. So this value I'll be returning back. So whenever a method is called, especially the area method will be called, since uska return type is integer, because of that return statement it will return a integer value, and the value that it will return is called as a rect area. And for calculating the rectangle area, it will do what? It will just simply multiply the length and breadth. Okay, so this is the functionality of area method. Is the functionality of area method clear to you? Is it clear, guys? Yes sir. Now we need to define the main function. अब main function को define करते हैं, main method को define करते हैं, okay? Since we have created the area function, अब मुझे ये area function को use करना है. I have to use that area function. So in order to use the area function, I need to have the object of which class? The function where that area function is residing, right? So कौन से class के अंदर है वो? Where it is residing? Area किस class के अंदर है? एरिया, दिस मेथड एरिया इज इन विच क्लास? इट इज इन रेक्टेंगल, राइट? तो मुझे क्या करना पड़ेगा? रेक्टेंगल को ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा. सो आई विल मेक द ऑब्जेक्ट ऑफ रेक्टेंगल. रेक्टेंगल आर इज इक्वल टू न्यू रेक्टेंगल. ओके, मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया, उसके बाद मैं वेरिएबल लेता हूँ विच इज, या मैं डायरेक्टली हाँ एक वेरिएबल ले लेता हूँ विच इज एरिया, इंट एरिया, और ये जो एरिया को है उसकी वैल्यू मुझे पास करना है, उसके अंदर वैल्यू डालना है और उसको डिस्प्ले कराना है. ओके, सो वैल्यू लेने के लिए मैं क्या करूँगा? आई विल यूज आर ऑब्जेक्ट एंड आई विल कॉल द फंक्शन कॉल्ड एज एरिया. ओके, एंड इन दैट आई विल बी पासिंग टू वैल्यूज. ओके, सो वॉट एवर आई फील लाइक. सो मैं लेंथ 5 पास करता हूँ एंड ब्रेथ आई विल बी पासिंग एज 2. ओके, सो दिस इज माई लेंथ एंड ब्रेथ. ओके, उसके बाद मैं इसको प्रिंट करा देता हूँ. तो सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट ln एंड आई प्रिंट एरिया. ओके, आई विल सेव द प्रोग्राम. Try to compile it. So java c space rectangle dot java, it is compiled. Now we need to run it. So rectangle, java rectangle. So the output that I am getting is
10. Okay, so I'll just show you how that particular flow of the program is. Okay, program ka flow kaisa hai. Okay, so program ka execution kahan se start hoga? Where will be the execution start of the program? Kahan se start hoga execution? The execution of the program will start from which part? Main method. Main method. So directly aapka control kahan pe aayega? Yahan pe. Main method ke andar aa jayega. Main method mein wo jayega, dekhega. The first instruction is that it needs to create an object of rectangle class. So rectangle class ka, which is this class, is class ka ek object banayega. Aur us object ka naam kya hoga? What is the name of the object of this class that it will create? What will be the name of the object of this class that you are creating? R. R. So you are creating an object called as R. Ye jo R hai. Of using this R, I can access any method which is defined in the rectangle class. Rectangle class के अंदर जो भी method defined है उसको मैं access कर सकता हूँ. उसके बाद मैं एक variable बना रहा हूँ next instruction में. एक variable बना रहा हूँ. उस variable का नाम है area और उसका data type जो है वो integer है. उसको जो value pass कर रहा हूँ वो value आएगी कहाँ से? Through area method से. Area करके एक method है. उस method के अंदर कुछ value pass करूँगा मैं. वो कैलकुलेट करके मुझे एक वैल्यू देगा. वो वैल्यू जो होगी वो एरिया के अंदर स्टोर होगी. ओके, सो दैट इज हाउ द फ्लो विल वर्क. बट एरिया को मैं डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता. इन ऑर्डर टू एक्सेस द एरिया आई हैव टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट जो कि मैंने ऑलरेडी बना लिया. तो ऑब्जेक्ट का नाम है आर. यूजिंग आर आई कैन एक्सेस द एरिया मेथड. बट एरिया मेथड को एक्सेस करने के लिए आई हैव टू पास टू पैरामीटर. वन इज कॉल्ड एज ए, अदर इज कॉल्ड एज बी, व्हिच इज नथिंग बट योर लेंथ एंड ब्रेथ. सो मैंने यहाँ पे पास किया 5 और मैंने पास किया 2. ओके, सो ये जो कंट्रोल था आपका, ये कंट्रोल यहाँ पे जो है, यहाँ से जंप करके कंट्रोल अब यहाँ पे आ जाएगा. आपका कंट्रोल इस पार्ट पे आ जाएगा. ओके, सो इट विल कॉल द एरिया फंक्शन. इट विल कॉल द एरिया फंक्शन. एरिया फंक्शन को कॉल करने के बाद ए के अंदर 5 वैल्यू स्टोर कर देगा, बी के अंदर 2 वैल्यू स्टोर कर देगा. उसके बाद फिर यहाँ पे आएगा, फिर से एक रेक्टेंगल एरिया करके एक वेरिएबल क्रिएट करेगा और उस वेरिएबल के अंदर वैल्यू कैलकुलेट करेगा ए इंटू बी. सो ए इज 5, बी इज 2. सो रेक्ट एरिया के पास एक वैल्यू जाएगी, दैट वैल्यू विल बी कॉल्ड एज 10. ओके, सो रेक्ट एरिया हैज नाउ अ वैल्यू कॉल्ड एज 10. ओके, अब बिकॉज ऑफ दिस स्टेटमेंट, बिकॉज ऑफ रिटर्न, वो क्या करेगा? इट विल गो बैक टू द कर्सर जहां से ये जंप किया था. सो जंप कहां से किया था? वो यहां से जंप किया था. ओके, फ्रॉम दिस पार्ट इट हैज जंप. तो वो रेक्टेंगल एरिया की जो वैल्यू है वो लेकर के वापस उसी जगह पे जाएगा जहां से जंप किया था. सो इस जगह पे आएगा, जो इस जगह पे इट विल पुट डाउन दैट वैल्यू ऑफ रेक्ट एरिया. सो रेक्ट एरिया के जो वैल्यू व्हिच वाज 10, दैट वैल्यू विल बी स्टोर्ड ओवर हियर. सो नाउ एरिया विल गेट दैट वैल्यू. वंस एरिया गेट्स दैट वैल्यू, सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंटलन, और मैं एरिया को अगर प्रिंट कराऊंगा, इन दैट केस इट विल प्रिंट द वैल्यू व्हिच हैज बीन असाइंड टू इट. ओके, सो व्हिच इज इक्वल टू 10 इन दिस केस. इज द प्रोग्राम क्लियर? इज द प्रोग्राम क्लियर? यस सर. Yeah, so the use of return is, the use of return is that ki ye, it helps you to go back to the place where you have actually come from. Okay, so jahan se aaye the aap wapas usi jagah pe jane ke liye the return will help you to go back to that position. Okay, so basically jo aapka jumping hai, it helps you jump from one location to another. That is why it is classified into the jump statement. So jump statement is of 3 different type. One is called as a return, second one is called as a break, and third one is called as a continue. Okay, so return is pretty simple. आप कोई भी function के अंदर आप return करते हो, तो वो क्या होगा? वो function execute होने के बाद, it will return back to the place where it has come from. So जहाँ से वो control आपका आया था function में, वापस return देखते ही it will go back to that particular place. Okay, so उस जगह पे वो पहुँच जाएगा. उसके बाद ब्रेक और कंटिन्यू में क्या डिफरेंस है? ब्रेक और कंटिन्यू जो है वो आपका जो इटरेशन होता है उस इटरेशन को ब्रेक करने के लिए या उस इटरेशन को तोड़ने के लिए आता है. ओके, अगर आप ब्रेक यूज करोगे तो इट विल कंप्लीटली डिस्ट्रॉय दैट पर्टिकुलर इटरेशन. अगर आप कंटिन्यू यूज करोगे सो इट विल जस्ट ब्रेक योर इटरेशन फॉर ओनली वन इटरेशन, फॉर ओनली वन साइकिल. ओके, आफ्टर दैट द नेक्स्ट इटरेशन फॉर द नेक्स्ट साइकिल योर प्रोग्राम विल work fine. Okay, but in case of break, as soon as you have got your condition true, after getting your condition true, aapka jo iteration hoga wo puri tarah se break ho jayega. Is the 3 jump statement clear to you? Tino jump statement samajh mein aa gaya? Is it clear, guys? Yes sir.
So that is the end of module number one. Okay, we'll just go to the Java fundamentals. So module number one में हमने अभी तक क्या-क्या देखा था? Java designing goal देख लिया हमने, features देख लिया था, ये सब हमने लगभग PPT starting में पढ़ा था हमने. उसके बाद हमने class कैसे define करते वो हमने सीखा. So अगर आप ये program देख पा रहे हो, so class, how to define a class? In order to make a class, we need to use a keyword called as class. हमने class keyword यहाँ पे use किया, okay? So what is the name of the class that we have defined in this program? इस program में class का नाम क्या है? Rectangle. So rectangle, अगर मेरे को class बनाना होगा, so उसके लिए मुझे class keyword use करना पड़ेगा. और कोई भी class जो होता है, उसके अंदर how to define a class? What is a class? Class is nothing but it is a collection of method, variable, objects. तो उसके collection को हम class बोलते हैं, okay? So it has got a function or method. Main method भी है इसके अंदर area भी है, okay? So it has a collection of method. उसके अलावा it has collection of variables. So there is a variable called as area. There is a variable called as rect area. Okay. So it has got variables. Then it also has object into it. So there is an object called as R. So basically it has all the thing that a class should have. So what is a class? Class is nothing but it is collection of variables, objects, methods, etc. Okay. So that is called as class. So ye humne called a class kya hota hai? उसके बाद ऑब्जेक्ट्स हमने सीखा. ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट इज नथिंग बट इट इज कॉल्ड एज अ इंस्टेंस ऑफ अ क्लास. यानी अगर आपको कोई भी क्लास को अगर मुझे एक्सेस करना है, सो इन ऑर्डर टू एक्सेस दैट क्लास आई हैव टू मेक एन इंस्टेंस ऑफ दैट क्लास. सो कोई भी अगर आपको ऑब्जेक्ट बनाना होगा, द सिंटैक्स फॉर मेकिंग एन ऑब्जेक्ट, व्हाट इज द सिंटैक्स, कैन यू टेल मी हाउ टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट? क्लास नेम, ऑब्जेक्ट नेम, स्पेस, ऑब्जेक्ट नेम इक्वल टू न्यू, इज इक्वल टू न्यू class name, parenthesis. Space, class name and parenthesis. Okay, so that is how we create an object. Okay, so in this case, in this program, we have created an object. How we have created? Kiska object banaya humne? Rectangle class ka. Okay, so how to create an object of that class? Write down the class name. So we have written down the class name, jiska object banana hai. Then space. Then write down object name. So humne ek R karke ek object banaya us class ka. Is equal to new is a keyword jo mujhe likhna padega as it is. And then rectangle, which is again the class name, and then parenthesis, semicolon. So this is how I create an object. Okay. So this is the syntax for creating an object of rectangle class. वैसे आप कोई भी class का आप आराम से object बना सकते हो. So ये हमने यहाँ पे देखा, सीखा object का. उसके बाद हमने कुछ features पढ़ा था, which is abstraction, encapsulation, inheritance, polymorphism. ये features के ऊपर specifically अलग-अलग modules है basically. So abstraction जो है, that is called as hiding the complexity. यानी अगर आपकी complexity उसको अगर आपको खत्म करना है, lower करना है, तो आप abstraction use करोगे. Then there is a property called as encapsulation. Encapsulation में basically you are hiding the data. So आपका क्या data है, वो data को उसका data को अगर आपको छुपाना है किसी से, public, private, protected, ये सब जो है आगे देखेंगे हम लोग. But generally Java के अंदर we have got four different types of access modifiers. ये एक्सेस मॉडिफायर बेसिकली आपको बताता है कि कौन सा डेटा विजिबल होना चाहिए और कौन सा डेटा इनविजिबल होना चाहिए. ओके, तो वो करने के लिए वी हैव गॉट एक्सेस कंट्रोल विद अस. और वो एक्सेस कंट्रोल कौन कौन से है? पब्लिक है, प्राइवेट है, प्रोटेक्टेड है और डिफॉल्ट है. ओके, सो बेसिकली एनकैप्सुलेशन इज अ फीचर विच हेल्प्स यू टू हाइड योर डेटा. ओके, सो आई थिंक आई हैव गिवन एन एग्जाम्पल ऑफ अगर आपके कॉलेज में अगर आपको बॉम्ब प्लांट करना है, इफ यू मेक दैट डेटा एज पब्लिक, सो वो बॉम्ब वो नहीं होगा, ब्लास्ट नहीं होगा, देयर वुड बी नो ब्लास्ट इन योर इन द कॉलेज. ओके, सो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? यू हैव टू मेक दैट पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन एज प्राइवेट. ओके, तो प्राइवेट करने से क्या होगा कि जो पुलिस है या कोई सिक्योरिटी वाला है वो उस चीज को देख नहीं पाएगा और उसके लिए बॉम्ब स्क्वाड को बुलाएगा नहीं. सो दैट इज व्हाई दैट इज एग्जांपल दैट यू कैन गिव इन एनकैप्सुलेशन. सो एनकैप्सुलेशन इज नथिंग बट, इसको और डिटेल में पढ़ेंगे व्हेन वी गो टू द सेकंड मॉड्यूल. देयर इज अ कांसेप्ट ऑफ गेटर एंड सेटर मेथड जो हम अगले ही टॉपिक पे उसी पे जाएंगे एज सून एज वी डिस्कस दिस पर्टिकुलर मॉड्यूल. आज ये खत्म हो गया, इसके लिए जस्ट आई जस्ट वांट टू रिविजिट द प्रीवियस टॉपिक सो दैट कि आप जंबल्ड अप ना हो. डायरेक्टली वी विल नॉट गो बैक टू द न्यूअर टॉपिक. We'll go to the second module from the next class. Okay. So, जब next class में जाएंगे, encapsulation will be discussed automatically over there. Okay. So, अभी फिलहाल के लिए just remember that encapsulation is basically hiding the data. As simple as that. Okay.
For example, your Aadhaar card. You don't want to show your Aadhaar card. Your Aadhaar number. हर एक को देना नहीं चाहते, right? So उसके लिए आप encapsulation का feature use करोगे. ऐसा कोई sensitive information जो आप hide करना चाहोगे, that can be hidden in Java with the help of encapsulation. Then we have got a feature called inheritance. Okay. So inheritance is again a huge topic. It's like classification. I think, do you guys remember in ER diagram there was an expression called double ER diagram, which was called as a specialization, generalization, and aggregation. Do you guys remember that? Yes, sir. Yeah. So specialization and generalization का जो example हमने दिया था last time, एक vehicle है. Vehicle gets divided into car and bike, right? Vehicle can be divided into car and bike. Yeah. So vehicle जो है that is called as a super class, and vehicle the car and bike will be called as a subclass. So that property is called as inheritance. Okay. So it is like कि या एक और example ले लेता हूँ कि आपने Maruti 800 एक car है. There is a car called as a Maruti 800 and there is a car called as Lamborghini. Okay. So we have got a normal car and we have got a supercar. So a normal car will also have four wheels, whereas supercar will also have a four wheel. ऐसा तो नहीं ना supercar के पास आठ पहिए आ गए या दस पहिए आ जाएंगे. Supercar will also have four wheels. Okay. Then normal car will have a steering wheel. Supercar will have a steering wheel. Normal car will have a brake. Supercar will have a brake. Normal car will have the gearbox. Supercar will also will have a gearbox into it. Okay. So almost ज़्यादातर चीज़ें सेम होंगी. ओके. सो आई कैन मेक दैट मारुति 800 एज माई पैरेंट क्लास. आई कैन मेक इट एज अ सुपर क्लास एंड फ्रॉम दैट सुपर क्लास आई कैन मेक अ सब क्लास. ओके. तो सब क्लास क्या होगा, जो भी फंक्शनैलिटी आपको चेंज करना है, ओनली दैट फंक्शनैलिटी यू जस्ट नीड टू चेंज इट. ओके. बाकी सारी फंक्शनैलिटी आप प्रीवियस वाले ही रखोगे. ओके. सो जो भी आप प्रीवियस वाली यानी जो भी प्रीवियस क्लास से आपने इनहेरिट किया होगा, दैट क्लास विल बिकम अ सुपर क्लास. और जो आप इनहेरिट करके आपका जो क्लास फाइनल बनेगा, दैट विल बी कॉल्ड एज अ सब क्लास. ओके. सो सुपर क्लास कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज अ पेरेंट क्लास एंड सब क्लास कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज अ चाइल्ड क्लास. ओके. सो दैट फीचर इज कॉल्ड एज इनहेरिटेंस एंड इनहेरिटेंस बेसिकली हेल्प्स यू टू रिड्यूस योर डेवलपमेंट टाइम. जो आपका डेवलपमेंट टाइम होता है कोई भी प्रोग्राम का, वो टाइम को आपका रिड्यूस करता है. हाउ? Because of the functionality of code reusability. आप कोड को रीयूज कर पाते हो. इंस्टेड ऑफ डेवलपिंग एवरी टाइम न्यू कोड, वॉट यू कैन डू इज दैट यू कैन मेक दैट जो भी कोड किसी ने लिखा होगा, दैट कोड कैन बी मेड एज अ पैरेंट कोड. और जो भी आपको चेंज करना है, जो चीज सिमिलर रखनी है, वो आप एज इट इज रखोगे. जो चेंज करना रहेगा वो आप खुद से डिफाइन कर सकते हो. ओके. सो दैट इज वाई मैंने आपको बोला था कि प्रोग्राम के अंदर जो हमने कैलकुलेटर का प्रोग्राम लिखा था, मैंने आपको बोला था कि आप क्लास जो है मल्टीपल क्लास बनाने की कोशिश करते हो. यू जस्ट ट्राई टू मेक डिफरेंट सेट ऑफ क्लासेस. ओके. सो दैट इज अ गुड प्रैक्टिस. सो उससे क्या होता है कि आपका जो कोड है ना, वो कोई दूसरा रीयूज कर सकता है फ्यूचर में. ओके. सो दैट इज द प्रैक्टिस दैट यू ऑलवेज फॉलो. सो आपका क्लास जो है, इट विल बिकम पेरेंट क्लास इन सम अदर क्लास. ओके. सो दैट फीचर इज कॉल्ड एज इनहेरिटेंस. Then we have got another feature which is called as polymorphism. Polymorphism means many functionality. Okay. So poly means many, morphism means form. Okay. So function can have many functionality. For example, I've taken this example as in a class we have got two students. Okay. So dono student ko agar aapko identify karna hoga, so that identification can be done via their surname. Okay. So name dono ka naam same hai, but unka surname alag hai, iski wajah se आप उनको आइडेंटिफाई कर पाते हो. सिमिलरली देर कैन बी अ एरिया करके एक फंक्शन होगा, देर कैन बी अ एरिया ऑफ रेक्टेंगल होगा, देर कैन बी एरिया ऑफ ट्राइंगल. ओके. दो फंक्शन है मेरे पास, दोनों का नाम एरिया है. सो इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई वेदर आई एम कॉलिंग एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल और आई एम कॉलिंग एरिया ऑफ अ ट्राइंगल, सो दैट कैन बी आइडेंटिफाइड. या एरिया ऑफ अ सर्कल जो है आपका, लेट्स से देयर इज अ एरिया ऑफ सर्कल, देयर इज अ एरिया ऑफ रेक्टेंगल. ओके. सो एरिया ऑफ सर्कल हैज वन पैरामीटर इनटू इट. सो अगर मैं एरिया और ब्रैकेट के अंदर सिर्फ एक वेरिएबल पास करता हूं व्हिच इज 5, लेट्स से, सो इट विल बी कॉलिंग व्हिच एरिया, एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल और एरिया ऑफ सर्कल, इफ आई एम कॉलिंग, इफ आई एम पासिंग ओनली वन पैरामीटर, सर्कल, सो इट विल कॉल एरिया ऑफ सर्कल. ओके. सो इट इज जस्ट सिमिलर की जो जैसे आप नेम से आप आइडेंटिफाई करते हो, सिमिलरली या सरनेम से आप आइडेंटिफाई करते हो कोई भी यूनिक पर्सन को, ओवर हियर ऑन द बेसिस ऑफ द पैरामीटर्स दैट यू पासेस और ऑन द बेसिस ऑफ द फंक्शनैलिटी दैट यू हैव, आप एक फंक्शन को दूसरे फंक्शन से जिसका नाम सेम है आप डिफरेंशिएट कर सकते हो, एंड दैट फीचर इज कॉल्ड एज पॉलीमॉर्फिज्म. ओके. सो फंक्शन कैन हैव सेम नेम बट डिफरेंट सेट ऑफ फंक्शनैलिटी इज कॉल्ड एज पॉलीमॉर्फिज्म.
देन कीवर्ड हमने देखा, कीवर्ड हमने देखा कि जावा में कुछ प्री डिफाइंड कीवर्ड्स है जिनको आप एज इट इज लिखना पड़ेगा, और वो केस सेंसिटिव होते हैं या केस इनसेंसिटिव होते हैं जावा में? ये कीवर्ड्स आर केस सेंसिटिव और इनसेंसिटिव? केस सेंसिटिव. इट इज केस सेंसिटिव, यानी सिस्टम का एस जो है इट शुड बी कैपिटल, स्ट्रिंग का एस शुड बी कैपिटल, ओके. उसके अलावा स्विच एस शुड बी स्मॉल, ओके. सो ऐसे ही जहाँ पे जो स्मॉल है वो स्मॉल रहेगा, जो कैपिटल वो कैपिटल रहेगा. पब्लिक ऑल लेटर्स आर स्मॉल, स्टैटिक ऑल लेटर्स आर स्मॉल, वॉइड ऑल लेटर्स आर स्मॉल, दीज आर कॉल्ड एज कीवर्ड्स. ये प्री डिफाइंड है जावा के अंदर, ओके. सो जो भी जावा के अंदर प्री डिफाइंड है उनको आप एज इट इज उन्हीं के केस में आप लिखोगे. सो अगर वो कैपिटल केस में होगा तो कैपिटल केस लिखना पड़ेगा, स्मॉल केस होगा तो स्मॉल केस में आपको लिखना पड़ेगा. सो एज इट इज बीन डिफाइंड बाय सिस्टम आपको वैसा लिखना ही पड़ेगा, ओके. any language that you have heard which is not case sensitive? ऐसा कोई language है क्या? In C, can you write down printf in capital or small? चलेगा? No. Can you write down printf in capital or small? अगर आपके पास प्रोग्राम है, घर पे टाइम है, तो प्लीज ट्राई टू फाइंड दैट आउट, ओके. दैट इज योर एक्सरसाइज. एंड ऑल्सो इन HTML, ओके. हर्ड अबाउट HTML? यस. या सो HTML इज हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जनरली यूज फॉर बिल्डिंग योर वेबसाइट्स, ओके. सो वेब पेज अगर आप बनाते हो उसके लिए आप HTML टैग्स यूज करते हो, ओके. सो इट इज अ मार्कअप लैंग्वेज. सो HTML के अंदर जो भी आप सिंटैक्स यूज करते हो, जैसे कि HTML हो गया, हेड हो गया, बॉडी हो गया, टाइटल हो गया, सो इज इट केस सेंसिटिव या कैपिटल केस लिखोगे या स्मॉल केस लिखोगे, कुछ फर्क पड़ता है? नो सर, दैट इज नॉट अ केस सेंसिटिव लैंग्वेज, ओके. सो प्लीज ट्राई टू आइडेंटिफाई व्हिच आर द लैंग्वेजेस दैट आर केस सेंसिटिव, व्हिच आर which are not case sensitive. So Java is a case sensitive language. यानी इसका जो capital है वो capital होना चाहिए, जो small है वो small होना चाहिए, okay? So that is called as keyword. Then हमने data type देखा था. Data type जो हमने देखा था वो कितने type के data types देखे हमने? How many data types you have seen? Do you guys remember? Firstly, a data type is divided into two different category. One is called as a primitive data type. Second one is called as a primitive and non-primitive data type, okay. So primitive data type is further classified into, the first one is called as an integer, second one is called as a floating point numbers, third one is called as character, fourth one is called as a boolean. So primitive data type char type ke hota hai, okay. And non-primitive mein aap koi bhi class ka object agar aap banaoge, so automatically that object will become as a non-primitive data type. So example that you can give is string, okay. So string is not a data type, it is basically a class, okay. So class hai, string, okay. So us class ka agar aap ek object banate ho, that object will become, koi bhi class ka agar aap object banate ho, that object is also called as a data type only. Wo object bhi data type hi hai, lekin wo non-primitive data type mein aayega, okay. So integer has again four different classification. Integer mein what are the data types that is being supported in integer? The first one is called as the lowest space taken in integer is called as, sabse kam space kaun sa leta hai, the data type which takes very less space? Short. It is called as byte. Byte takes how many space, how many bits it will take a byte? 8 bit, okay. So byte, the first one is called as a byte. Byte ke baad kaun sa aata hai? Byte ke baad short. So short will take 16 bit. Uske baad aata hai, uske baad aata hai short ke baad int will take 32 bit. Uske baad aata hai int ke baad kya aata hai? Long will take how many bits? Long. 64. So this 64. Four types of data type will come under the integer or the numeric data types. Numeric data type ke andar ye char category aayega, char data type aayega. Uske baad jo second category hai, which is called as a floating point number ya decimal point number, decimal numbers. In that case, do category hai, do data type hai. One is called as a float, and second one is called as a double. Double.
So float has a data, float has a size of, what is the memory allocation size for float? 32 bit, whereas double has 64 bit. Okay. There is a rule, yes. There is a rule for defining float. The float says that whenever you want to declare a float variable, you have to put a f over there. Okay, aapko ek f lagana padega. For example, agar maine likha float a is equal to 2.05 semicolon, agar maine dala, to there would be an error which can be inducted. Okay, wahan pe mujhe kya likhna padega, 2.05 ke aage ek f lagana padega. Okay, so that is a rule that you need to follow. So agar aapne nahi likha hai, you can write down right now over there. Okay. उसके बाद फ्लोट के बाद वी हैव गॉट अ डबल. डबल के अंदर जो साइज होगा मेमोरी एलोकेशन का, दैट इज 64 बिट होने की वजह से जो साइज होगा, जो रेंज होगा फ्लोटिंग पॉइंट नंबर का, इट विल गेट वेरी ह्यूज. ओके, सो दैट इज द फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स दैट वी हैव. उसके अलावा वी हैव गॉट अ बूलियन. ओके, बूलियन जो है वो इट विल टेक आइदर अ ट्रू वैल्यू और इट विल टेक अ फॉल्स वैल्यू. ओके, जनरली इट शुड टेक ओनली वन बिट का स्पेस, लेकिन इट डिपेंड्स फ्रॉम जेवीएम टू जेवीएम. कुछ जेवीएम इसको 8 बिट देते हैं, कुछ 16 बिट देते हैं. ओके, सो अगर लिनक्स के अंदर उसका जेवीएम होगा वो अलग साइज लेगा, विंडोज के अंदर होगा वो अलग साइज लेगा, मैकिंटोश में होगा उसका अलग साइज लेगा. सो डिपेंडिंग ऑन द सिस्टम दैट यू आर यूजिंग, डिपेंडिंग ऑन द ओएस दैट यू आर हैविंग, उसका जो जेवीएम होगा उसके हिसाब से वो उसके आर्किटेक्चर के हिसाब से, उस ओएस के आर्किटेक्चर के हिसाब से इट विल हैव द रिस्पेक्टिव स्पेस अलोकेटेड टू द बूलियन. बट जनरली एक बिट में हो जाना चाहिए काम, लेकिन एक बिट में नहीं होता है, कम से कम उसको 8 बिट लगता है. 8 बिट इज रिक्वायर्ड फॉर दैट. उसके बाद देर इज अ कैर. कैर इज विल स्टोर द कैरेक्टर्स. ओके, सो कैरेक्टर्स को स्टोर करने के लिए कितने बिट लगेंगे, व्हाट इज द मेमोरी एलोकेशन गिवन फॉर कैर, द साइज for char, it is 16 bit. Yeah, so 16 bit hai, iska matlab it will be storing how many different characters. So it is 2 raised to 16, which will give you 65,536 characters are supported. So world ke jitne bhi character hai, that is being supported by Java. So Java mein agar aap हिंदी से लेके, उर्दू से लेके, इंग्लिश से लेके, अरेबिक से लेके, आप कोई भी लैंग्वेज अगर आप लिखोगे, दैट विल बी यूनिकली आइडेंटिफाइड विद द हेल्प ऑफ कैरेक्टर्स. ओके, बिकॉज कैरेक्टर इज गिवन अ 16 बिट का स्पेस. फाइन, देन वी हैव गॉट, वी हैव सीन व्हाट इज अ वेरिएबल. सो डेफिनेशन ऑफ अ वेरिएबल, व्हाट इज अ वेरिएबल, डेटा स्टोर्ड वेयर, जस्ट टेल मी दिस आंसर. डेटा स्टोर्ड वेयर, कोई भी आप डेटा जो रहता है आपका वो कहाँ पे स्टोर करते हैं? अ डेटा, एनी डेटा, एनी एनी फोटोग्राफ दैट यू हैव इन योर मोबाइल फोन, वेयर इट विल बी स्टोर, कोई भी डेटा कहाँ पे स्टोर करते हो? मेमोरी में. ओके, सो जनरली एनी डेटा विल बी स्टोर्ड इन मेमोरी. इन विच फॉर्मेट? डायरेक्टली इन एमपी जेपीजी फॉर्मेट, मेमोरी में डायरेक्ट जेपीजी फॉर्मेट में जाता है, किस और फॉर्म में जाता है? विद इन द मेमोरी. हाउ इट इज स्टोर्ड? इट विल बी स्टोर्ड इन बाइनरी फॉर्म. इट विल बी स्टोर्ड इन बाइनरी फॉर्म. सो कोई भी डेटा आपका जनरली स्टोर होता है मेमोरी के अंदर, और मेमोरी में इट विल बी जनरली स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ बाइनरीज. ओके, और मेमोरी में सिर्फ और सिर्फ डेटा स्टोर नहीं होता, उसके साथ में प्रोग्राम भी स्टोर होता है. ओके, सो जस्ट रिमेंबर, मेमोरी हैज टू थिंग्स. मेमोरी हमेशा दो काम के लिए यूज होती है, एक तो प्रोग्राम को स्टोर करने के लिए और दूसरा डेटा को स्टोर करने के लिए. ओके, सो उसके लिए ही आपकी मेमोरी यूज होती है. मेमोरी के अंदर कोई भी चीज अगर आप स्टोर करते हो तो उसका एक एड्रेस देना पड़ता है. ओके, सो जो भी आप डेटा को, अगर आपको एक्सेस करना होगा, सो वो एक्सेस करने के लिए आपको उसको एड्रेस देना पड़ेगा. ओके, एंड दैट एड्रेस इज अ वेरी लार्ज एड्रेस. ओके, दैट इज अ ह्यूज एड्रेस. ओके, सो जनरली इज ऑफ 64 बिट, या जनरली 64 बिट के साइज का होता है. तो 64 बिट नंबर को याद करना इज अ वेरी डिफिकल्ट टास्क. ओके, सो व्हाट इज अ वेरिएबल? वेरिएबल इज नथिंग बट इट इज एन अल्टरनेट नेम गिवन टू अ मेमोरी लोकेशन, यानी मेमोरी के एड्रेस को एक अल्टरनेट नाम दे दिया जाता है, जिससे कि इंस्टेड ऑफ रिमेम्बरिंग द लोकेशन वी कैन जस्ट रिमेम्बर द वेरिएबल. सो जैसे अगर मैंने लिखा इंट ए इज इक्वल टू 5, सो 5 विल बी स्टोर्ड इन टू अ एड्रेस, कोई भी एक एड्रेस पे, कोई भी एक लोकेशन पे वो स्टोर हुआ होगा. लेकिन अगर मुझे एक्सेस करना है, instead of passing the address, I will just use the variable called as a. So a को अगर मैंने बुलाया तो automatically वो उसको identify कर लेगा और उसको call कर देगा. Is it clear? So what is a variable? Variable
a simple line is that variable is a alternate name given to a memory location. So कोई भी memory location का एक alternate नाम होता है वो. Fine. Is it clear? It is similar to the अगर आप map पे अगर मैंने अपने कोरला का address अगर मैंने आपको coordinates के हिसाब से दे दिया, okay? यानी आपका जो भी कोऑर्डिनेट होता है ज्योग्राफिकल लोकेशन पे जो आपके कोऑर्डिनेट्स होते हैं सो उसके हिसाब से दे दिया तो आपको ढूंढने में तकलीफ होगी. ओके, वेयर एज अगर मैंने आपको बताया कि मेरा एड्रेस इज इन दिस फॉर्मेट, ओके, व्हिच इज अ रीडेबल फॉर्मेट, वो दे दिया मैंने आपको, तो आप वो बड़े आसानी से उसको याद कर सकते हो. ओके, यू कैन रिमेम्बर दैट थिंग. ओके, सो सिमिलरली कंप्यूटर के अंदर जो वर्किंग होता है वो आपके मेमोरी लोकेशन पे होता है, लेकिन इंसान वो याद नहीं कर पाता है मेमोरी लोकेशन, इंसान के लिए वेरिएबल होता है. So variable can be defined as an alternate name given to a memory location. So we have seen that. Then there are some operators. Okay, operators such as plus, minus, divide, okay, star, multiplication, ampersand, then percent. So these are some of the operators. Okay. उसके बाद expression. Generally हमने operator वैसे specifically पढ़ा नहीं है, but because हमने program use किया है, तो automatically it gets covered into that. एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है? इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ ऑपरेटर एंड ऑपरेंड. ओके, सो फॉर एग्जांपल अगर मैंने लिखा int c इज इक्वल टू a प्लस b, ओके, सो दैट इज एन एक्सप्रेशन. ओके, सो व्हाट इज हैपनिंग, c विल गेट द वैल्यू बाय परफॉर्मिंग द एडिशन बिटवीन टू ऑपरेंड एंड दैट टू ऑपरेंड विल बी कॉल्ड एज a एंड b. ओके, सो जो डेटा होता है दैट डेटा इज नथिंग बट इज कॉल्ड एज एन ऑपरेंड, और जो डेटा के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म होता है वो ऑपरेशन करने के लिए जो आप सिंबल यूज करते हो दैट इज कॉल्ड एज अ ऑपरेटर. So plus, minus, divide, subtract, multiplication, these are called as operators. Okay, so operators are generally classified into binary operator, unary operator, ternary operator. Okay, so unary operator का मतलब negation जो है आपका. Okay, so negation means अगर कोई भी number है उसको अगर मेरे को negate करना है यानी उसका sign change करना, I can use negation. Plus, minus, subtraction, these are called as a binary operator. बाइनरी ऑपरेटर मतलब दो ऑपरेंड लगेंगे इसके लिए. सो ए प्लस बी हो सकता है, ए प्लस बी सी नहीं हो सकता, या तीन ऑपरेंड नहीं लगेगा मुझे, मुझे कम से कम एक प्लस के लिए दोनों तरफ एक एक ऑपरेंड होना चाहिए. ओके, सो उसको हम बाइनरी ऑपरेटर बोलते हैं. देन वी हैव गॉट अ टर्नरी ऑपरेटर. ओके, सो टर्नरी ऑपरेटर के अंदर देयर इज अ स्पेशल ऑपरेटर व्हिच इज कॉल्ड एज द कंडीशनल ऑपरेटर. सो कंडीशनल ऑपरेटर में क्या होता है कि ए कोलन question mark, a question, sorry, that is the condition a is greater than or less than question mark, either the first one or the second one. Okay, so there is a ternary operator which will be looking later on. Wo ek part reh gaya shayad mere khayal se batana aapko, ternary operator. Uske baad the types of variables and methods. Okay, so yeah, so variables has three different type. One is called as an instance variable, second is called as a local variable, and the third one is called as a global variable. ओके, एंड फाइनली हमने मेथड डिफाइन किया. सो मेथड इज जनरली इज नथिंग बट अ मेथड व्हिच हैज अ फंक्शनैलिटी व्हिच इज बीन डिफाइंड इनटू इट. सो मेथड क्रिएट कैसे करते हैं? फर्स्ट वी नीड टू हैव अ रिटर्न टाइप, देन वी हैव अ मेथड नेम, देन वी हैव इन ब्रैकेट द पैरामीटर्स और कॉल्ड इज आर्ग्यूमेंट्स दैट वी नीड टू पास इनटू द मेथड. और ये मेथड जनरली दो टाइप के होते हैं, वन इज कॉल्ड इज अ पैरामीटराइज्ड मेथड, अदर इज कॉल्ड इज अ नॉन पैरामीटराइज्ड मेथड. पैरामीटराइज का मतलब अगर पैरामीटर उसके अंदर होगा देन इट विल बी कॉल्ड इज अ पैरामीटराइज्ड मेथड, और अगर पैरामीटर नहीं होगा देन इट विल कॉल्ड इज अ नॉन पैरामीटराइज्ड मेथड. ओके, उसके बाद वी हैव जंप टू द कंट्रोल स्टेटमेंट. सो कंट्रोल स्टेटमेंट्स आर जनरली क्लासिफाइड इनटू थ्री डिफरेंट कैटेगरी. द फर्स्ट वन इज कॉल्ड एज द कंडीशनल, सेकंड वन इज कॉल्ड एज अ इटरेशन, एंड द थर्ड वन इज कॉल्ड एज अ जंप. ओके, सो इन कंडीशन वी हैव द फर्स्ट वन व्हिच इज कॉल्ड एज अ इफ स्टेटमेंट. Then we have if else. यहाँ पे nested if दिया है. Nested if is like एक if के अंदर दूसरा if, दूसरे if के अंदर तीसरा if is called as nested if. And switch. तो ये तीन हमने पढ़ा है पिछले के पिछले क्लास में. Then we have break and continue जो हमने आज पढ़ा. Okay, which comes under the jump statement. Okay, jump statement के अंदर break, continue और return भी आता है. And in iteration statement we have studied for loop. We have studied while loop and we have studied do while loop. So that is the end of your first module. Is it clear, guys? Yes, sir. Yeah. Yes, sir. So in the first module, after covering of the first module, what is required is that a program has been given over here. A list of program has been given over here. So I think yeah, around six program has been given over here, and they've asked you to at least try to. Right, try to perform two programs out of it. Okay, दो प्रोग्राम आपको करना है.
So the first program that you can see over here is just try to finish this program by the next class. Okay. So कल तो मेरा lecture नहीं है, कल मेरा Java का होना था, but आज मैंने Linda ma'am का लिया, तो शायद कल ये time पे जो मेरा Java का होगा, Linda ma'am will take that particular class. Okay. So अब हम अगले हफ्ते ही मिलेंगे regarding Java. So during that time, during the next class, which is like 3 or 4 days later. So ये वाला प्रोग्राम आपका एटलीस्ट होना चाहिए. Okay, I'll just try to explain this program what you have to do. Okay, so in this program we have to take 3 inputs. Users से 3 input लेना. I'll just read the program. Implement a Java program to calculate a gross salary. Okay, gross salary का मतलब, what do you mean by term called gross? Gross का मतलब what is gross? No, gross annually? Means the salary that you're getting after the deduction or the increment or something, which is the final salary. Okay, so gross is final basically. Okay, so to hame ek salary, ek koi bhi employee ka ek salary, final salary jo uske haath mein aayega, that salary has to be calculated. Okay, yeah. Sir, any doubt? It is without deduction salary, no? No, without deduction, no. It has a deduction also. Gross salary matlab the salary that is been given into your hand. Okay, so that is salary is called as a gross salary. Okay. Yeah. So हमें calculate करना है gross salary. Okay, और जो है वो इस data से, वो salary जो है वो इस data that a user will have. कोई भी user से data क्या क्या लेना, देना पड़ेगा, मुझे अपने बेसिक सैलरी देनी पड़ेगी. ओके, सो अगर आप एक हिसाब लगाओ, जैसे फॉर एग्जांपल माय एम्प्लॉय नंबर इज 618. ओके, माय एम्प्लॉय नेम इज अहमद उस्मानी. माय बेसिक सैलरी इज 17,000 रुपीज. ओके, 17,000. ओके, दैट इज माय बेसिक सैलरी. लेकिन उसका ग्रॉस सैलरी विल कम अराउंड 50,000. इट विल गो अप टू 50,000. ओके, सो हाउ इट इज वर्किंग. सो या, सो वी हैव गॉट अ प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है कि सैलरी कैसे कैलकुलेट किया जाता है. सो वी हैव गॉट अ डेली अलाउंस, और डी ए स्टैंड फॉर डेली अलाउंस. डेली अलाउंस जो है आपका, वो 70% ऑफ बेसिक सैलरी मिलता है. यानी जो आपका 17,000 रुपीज था आपका, उसका 70% उसके अंदर ऐड हो जाएगा. सो जो भी 17,000 रुपीज आपका है अमाउंट, जो बेसिक सैलरी था, प्लस 70% आपको डेली अलाउंस का मिलेगा. यानी डेली आपका आना जाना, खाना पीना, उसका पैसा आपको 70% आपके बेसिक सैलरी का 70% आपको मिलेगा. ओके, उसके बाद एचआरए, विच इज योर होम एंड रेंटल अलाउंस, यानी घर का जो खर्चा है आपका, उसके लिए आपको जो बेसिक सैलरी है उसका 30% मिलेगा आपको. ओके, देन आपको सीसीए, विच इज सिटी अलाउंस समथिंग, सिटी अलाउंस आई थिंक. या सो इफ यू आर लिविंग इन मेट्रोपॉलिटन एरिया, और लाइक यू आर लिविंग इन मुंबई और समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट, बैंगलोर, और तो वहां पे आपको एक्स्ट्रा टैक्स भरना पड़ता है. ओके, so because of that you will be given an allowance of 240 rupees. okay, so ye general structure hai. Koi bhi company mein aap kaam karoge to yahi lagbhag structure hota hai. uske baad ye to aapko allow like 100%, yani aapki salary double ho gayi. okay, plus 240 rupees aapki aur add ho jayega uske andar. ओके, सो दिस आर द परसेंटेज व्हिच गेट्स एडेड. उसके बाद 10% विल गेट डिडक्टेड. ये जो पीएफ है, इट विल गेट डिडक्टेड. ओके, पीएफ स्टैंड फॉर प्रोविडेंट फंड. ओके, ये जब आप कॉलेज छोड़ते हो या कोई भी अपनी जॉब छोड़ते हो, उसके बाद ये आपको जो भी आपका डिडक्ट हुआ था, वो आपका फंड के तौर में आपको एक साथ मिलता है. सो लेकिन ये जो पैसा है, ये आप बेसिकली बैंक के अंदर रखते हो ताकि फ्यूचर में यूज कर सको. सो ये आपके सैलरी में से ही कटता है. ओके, सो 10% आपकी सैलरी से कटता है, और ये बेसिकली ग्रॉस सैलरी में इंक्लूड नहीं होगा, क्योंकि वो बैंक अपने पास रखेगी जब आप रिटायर करोगे, तो ये आपको पीएफ मिलता है आपको. ओके, सो वो जो है 10% काट लेगी और अपने पास रख लेगी. और उसके बाद देयर इज अ पीटी व्हिच इज कॉल्ड एज अ प्रोफेशनल टैक्स. ओके, सो गवर्नमेंट अप्लाई करती है, कोई भी प्रोफेशनल अगर आप काम कर रहे हो, कोई भी प्रोफेशनल वर्क कर रहे हो, सो उसके लिए प्रोफेशनल टैक्स आपको चुकाना पड़ता है गवर्नमेंट को. सो दैट चार्जेस 100 rupees. ओके, सो ये तो पुराना वाला हिसाब है. करंटली दीज ऑल हैव बीन इंक्रीमेंटेड. सो या, सो बहुत कुछ अभी बदल गया एज पर एज द फैकल्टी रूल दैट वी हैव, उसके हिसाब से काफी कुछ बदल गया. बट स्टिल
आपको सिर्फ समझाने के लिए, कोई भी अगर ग्रॉस सैलरी है, लेट्स से आई विल जस्ट ओपन अ विंडो, लेट्स से मेरे ग्रॉस सैलरी इज लाइक, बेसिक सैलरी इज लाइक 30,000, लेट्स अज्यूम. ओके, मैंने एक यूजर है, उस यूजर ने एंटर किया, उसका बेसिक सैलरी 30,000. तो इस 30,000 में आपको ऐड क्या करना है, 70% ऑफ दिस 30,000 यू वांट टू ऐड. ओके, उसके बाद इसमें 30% ऐड करना है ऑफ दिस पर्टिकुलर सैलरी जो भी यूजर एंटर करेगा. ओके, उसके बाद इसमें और क्या ऐड करना था, हाँ, 240 rupees ऐड करना है अगर आप सिटी में रहते हो. उसके बाद इसमें से डिडक्ट करना है 10% ऑफ द बेसिक सैलरी आपको डिडक्ट करना है. उसके बाद डिडक्ट क्या करना है, और प्रोफेशनल टैक्स विच इज 100 rupees. ये सब ऐड करने के बाद व्हाट यू विल गेट इज कॉल्ड एज अ ग्रॉस सैलरी. इज इट क्लियर? इज इट क्लियर? यस सर. या. सो फाइनली व्हाट यू वांट टू प्रिंट, व्हाट शुड बी द आउटपुट, आउटपुट क्या आना चाहिए, आउटपुट ये आना चाहिए एंड में, द एम्प्लॉय, द एम्प्लॉय आईडी इज, कोई भी आईडी 123, एम्प्लॉय नेम इज कोई भी नाम एक्स वाई जेड. ओके, और एम्प्लॉय ग्रॉस सैलरी, तो ग्रॉस सैलरी जो आएगा वो बेसिक सैलरी से ज्यादा ही होगा. सो अगर 30,000 था तो कम से कम रफली इट विल बी कमिंग अराउंड 60,000 to 80,000. ओके, तो रफली दिस अमाउंट वुड बी देयर. तो ऐसा कुछ आपको आउटपुट में डिस्प्ले कराना है. कैन इट बी डन, कैन दिस प्रोग्राम बी डन बाय यू, कर लोगे? कैन यू डू दिस? कर लेंगे, ट्राई कर लेंगे सर. 70, 30 और 10% यूजर से पूछने का है. नहीं, बेस यूजर से तो आपने बेसिक पूछ ही लिया ना, यहाँ पे बेसिक लिखा हुआ है. ये इसका बेसिक जो है यूजर से, वो आपने यूजर से क्या क्या इनपुट मांगा, उसका एम्प्लॉय नंबर आपने इनपुट मांगा, एम्प्लॉय नेम आपने मांगा, और बेसिक सैलरी मांगा. तो आप बेसिक मिल गया तो 70% ऑफ बेसिक आप निकाल लोगे, दैट विल बी गिवन टू डी ए वेरिएबल. 30% ऑफ बेसिक आप निकालोगे, दैट वुड बी गिवन टू एच आर ए, सी सी एफ. ओके सर, को अलाउट कर दोगे, एंड पीटी इज अगेन गिवन फिक्स. सो ये सारे वैल्यू जब आपकी आ जाएगी, जस्ट ट्राई टू ऐड दिस सैलरीज, ऐड दिस वैल्यूज प्लस द बेसिक सैलरी दैट यू हैव. इस सबको ऐड करने के बाद व्हाटएवर यू यू विल गेट विल बी कॉल्ड एज अ ग्रॉस सैलरी. ओके, इसमें से ये तीन को ऐड करना है, व्हिच इज डीए, एचआरए, सीसीए. इनको ऐड करना है, पीएफ और पीटी को आपको डिडक्ट करना है. इज इट क्लियर? यस सर. या, so that you have to do, just try to implement it. मुझे नहीं लगता इतना difficult है, एक बार आप चालू करोगे आपको खुद समझ में आ जाएगा. ओके, just don't shy away of writing the program. एक बार program आप खुद लिखना चालू करोगे ना, basic से आप start करोगे. ओके, so how we have studied कि हमने पहले एक print करा, दो number को add किया. so वैसे ही आप पहले employee number ले लो, उसको print कर दो, फिर employee name ले लो, उसको print कर दो, उसकी बेसिक सैलरी ले लो, उसको प्रिंट करो, फिर उसके अंदर कुछ चेंजेस करो, डीए डाल करके 70% क्या होता है वो प्रिंट करो. ऐसा ऐसा थोड़ा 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 उसके अंदर आप ऐड करना चालू करोगे, आपको खुद प्रोग्राम लिखने में मजा आएगा. फाइन, इज इट क्लियर? यस सर. ओके, सो एनीबॉडी